क्या हुआ मेरे भाई, तुझे तो यूट्यूबर बनना था, क्या हुआ भूल गया? अच्छा, व्यूज नहीं आ रहा है। अच्छा ठीक है, तुझे एक 20 सेकंड की स्टोरी सुनाता हूँ, सुन। दो लड़के होते हैं, एक वो जो अपने सपनों के लिए मेहनत कर रहा है और एक वो अपने सपने को भूल के अभी रील्स देख रहा है। क्या हुआ मेरे भाई, मैं तेरे ही बात कर रहा हूँ। अभी उठ और मेहनत करना शुरू कर। भाई व्यूज का प्रॉब्लम तुझे भी है और मुझे भी है, लेकिन फर्क इतना है कि मैंने अभी तक हार नहीं माना। देख भाई, हिस्ट्री कभी एक दिन में नहीं बनता है, लेकिन एक दिन जरूर बन जाता है। बातें अच्छी लगी तो लाइक और सब्सक्राइब करके जरूर जाना।